देख सकते हैं दोस्तों, ये ओरियन का ब्रेकर है। ट्रेन से टूट गया था तो अभी नया फिट कर किया है। तो ये चूना वाला है जो टूट गया था। अभी सारा सामान खोल के रखा है, ठीक है। अभी मैं इसे बिठाने वाला हूँ। अभी सब टाइट मारने का है, एक एक घन दो घन 3 घन मारने का। अभी इसको जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले गुड मॉर्निंग दोस्तों। अभी मैं मशीन चालू करने वाला हूँ और ब्रेकिंग करने वाला हूँ। ये साइड पूरा अभी मैं पता लगाऊंगा। ब्रेकर कुछ देर चलाने के बाद पता लगाऊंगा कि मेरा ब्रेकर जो टेंशन रड मैंने लगाया वो सक्सेसफुल हुआ कि नहीं, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। और मैं बता देना चाहता हूँ, ब्रेकर का टेंशन रड टूटा अगर सबसे पहले इसे तो खोल के बाहर करना पड़ता है, लेकिन एक बात ध्यान में रखना पड़ता है, जब हम टेंशन रड टाइट करेंगे तो एक जो टूटा हुआ है उसको केवल नहीं टाइट करेंगे, सबसे पहले जो 3 टाइट रहेंगे उसको लूज करेंगे। लूज करने के बाद फिर से इसको जो टूटा वाला होगा उसको चेंज करेंगे, फिर नया वाला डाल के और सबको बारी बारी से थोड़ा थोड़ा टाइट करेंगे, तब जाके मेरा ब्रेकर सक्सेसफुल होगा। आगे क्या होगा, मशीन का प्रॉब्लम है चाहे ब्रेकर का, मैं बताऊंगा। थैंक यू।